अब हमारे दिमाग में भी अलग से मेमोरी लगाई जा सकती है, ऐसा कुछ लोग बोल रहे हैं। तो बात कुछ ऐसी है, भारतीय अरबपति जोमेटो के सीईओ दीपेंद्र गोयल ने राजसामान्य भाई को एक पॉडकास्ट दिया। पॉडकास्ट से ज्यादा साइड में लगे इनके एक डिवाइस को नोटिस किया और कुछ लोग तो बोलने लगे ये कि अलग से मेमोरी कार्ड लगाया हुआ है उन्होंने, पर असल में एक टेम्पल मीटर है जो कि रियल टाइम में ब्रेन के ब्लड फ्लो को मॉनिटर करता है। पर अभी ये लॉन्च नहीं हुआ है, अभी ये अपने एक्सपेरिमेंटल फेज में ही है। लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेना।